कुछ रास्ते आपको थका देते हैं और कुछ रास्ते आपको जगा देते हैं। दिस इज़ द सीक्रेट ऑफ गोरम घाट। 20 मिनट की खतरनाक ऑफ रोडिंग एक जिप्सी में, अरावली की उन गहराइयों में जहाँ रास्ते ख़त्म हो जाते हैं, एक छोटा सा ट्रैक और आप पहुँचते हो सीधे 1894 में। दिस ट्रैक्स वर बिल्ड बाय द ब्रिटिशर्स। पहाड़ चीर के बनाया गया एक इंजीनियरिंग चमत्कार। इमेजिन 130 साल पुरानी यह पटरियाँ आज भी खड़ी है। इट्स सो रियल, इट्स हॉन्टिंग। यह हवा में भी एक हिस्ट्री की महक है। और थोड़ा आगे एक झरना जो सीधा महादेव को अभिषेक करता है। अ टेम्पल टक्ड अंडर द माउंटेन, वन ऑफ अ काइंड। ये जगह सिर्फ दिखती नहीं, महसूस होती है। इट्स नॉट अ जर्नी, इट्स अ फीलिंग। ऐसे ही अनोखे रास्तों की कहानियाँ और देखनी है तो साथ जुड़ जाए हमारे